हेलो दोस्तों, आज मैं आपके सामने फिर एक नई कविता लेकर आया हूँ जिसका टाइटल है खर्राटे। प्लीज़ इस वीडियो को पूरी देखिएगा। बजे सुबह के 8 थे, बजे सुबह के 8 थे, मेरी नींद के ठाठ थे। मैं सोया था मस्ती में, मैं सोया था मस्ती में, खर्राटों की बस्ती में। आवाज़ थोड़ी सी ऊंची थी, वो पड़ोस में पहुंची थी। पड़ोस की आंटी आई थी, पड़ोस की आंटी आई थी, मुझ पर वो चिल्लाई थी। सारी रात तूने शोर मचाया, सारी रात तूने शोर मचाया, क्या तूने है रात को खाया? खर्राटों में सोया तू, चैन मेरा तूने खोया क्यों? खर्राटे तू कैसे भरता, अलग अलग आवाज़ें करता। ना कोई सुर ना कोई ताल, तूने मचाया है भूचाल। नाक में तेल तू डाला कर, अच्छी आवाज़ निकाला कर, अच्छी आवाज़ निकाला कर। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मैं आपके लिए ऐसी वीडियोस लाता रहूँगा। तब तक के लिए गुड बाय।